बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अच्छा जी, काफ़ी दिनों से 4-5 दिन से मेरी एक वीडियो जो है वो सर्कुलेट हो रही है, जिसके ऊपर हमारे मुसलमान भाई काफ़ी तनकीद लगा रहे हैं कि मैंने नाउज़बिल्ला नमाज की बेहुरमती की है। मैं इस टाइम हमारे जो मसलिक हैं उनके उलमाए करीम के पास मौजूद हूँ। मैंने रिक्वेस्ट करके इनसे टाइम लिया कि किसी इंसान को राज़ी करने के लिए नहीं, अल्लाह की ज़ात को राज़ी करने के लिए, कि क्या मैंने कोई तौबा नौज़बिल्ला नमाज की बेहुरमती की है या मैंने किसी की दिलज़ारी वाकई में की है या नहीं। मैंने अपना जो एक मौक़िफ़ था कि नमाज हर बला से बचाती है, हर बला का जो है एक सोल्यूशन है वो नमाज है। कुरान पाक में ये कहा गया है। मैंने इलामा साहब को आप जनाब को इलामा साहब को सबको मैंने अपना जो मौका था वो बताया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रजब भट्ट साहब ने अपना मौक़िफ़ दिया है, तमाम मसालिक के उलमा मौजूद है। मैं मुख्तसरन यहाँ पे ये अर्ज़ करूँगा कि कोई मुसलमान भी दीन का, शायर इस्लाम का की तौहीन नहीं कर सकता, उसके बारे में सोच भी नहीं सकता। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलमा ने भी इस बात की तौसीक की है कि वीडियो देखने के बाद इस नतीजे को पहुंचे कि इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है। तकबीरतुल इहराम उन्होंने कहा है और रफ़ा यदैन किया है। इसमें कोई ऐसा अमल नहीं है कि जिसके ज़रिए नमाज की तौहीन साबित हो सकती हो। और जब वो खुद कायल यानी कि फ़ाइल जो है वो अपने अमल की बेहतरीन तौजीह बता सकता है कि उसका क्या नज़र व फ़िक्र थी उस अमल के दौरान। तो हमने फ़ाइल के अमल को सुना और उनकी नज़र व फ़िक्र को सुना। इसमें हम इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि नमाज की इस मंज़र पे तौहीन नहीं हुई है। यकीनन ये खुदा की बारगाह में भी जवाबदेह है जो उन्होंने उलमा के सामने कहा, उसके नतीजे में ऐसी कोई नमाज की तौहीन नहीं हुई। और हम अपने ट्रेंड को बढ़ाने के लिए, अपनी व्यूअरशिप बढ़ाने के लिए किसी दूसरे पर संगीन इस तरह के इल्ज़ामात लगाकर, पुरानी वीडियो उठाकर उसको जो है वो ब्लैकमेल करने के लिए या उसके ऊपर उंगलियां उठाने के लिए हमें कतई ऐसा कोई इक़दाम नहीं करना चाहिए। हमें डरना चाहिए कि आखिर हमने मरना है और खुदा के सामने पेश होना है। और जो नमाज की अज़मत है यकीनन वो बाकी है सबके दिलों में, और खुदा हम सबको शायर इस्लामी के एहतराम करने की तौफीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो मौक़िफ़ तैयार किया है, इससे पहले भी मुझसे किसी ने इस वीडियो को भेजकर फतवा लेना चाहा तो मैंने बच्चे का मौक़िफ़ सुने बगैर ये कहा कि फतवा दो चीजों पे होता है, या कौल पे या फेल पे। बंदा कोई ऐसा जुमला कहे जो जुमला शायर इस्लाम का ठट्टा या मजाक बनता हो, या कोई ऐसा जुमला कहे जो जुमला तौहीन इस्लाम का और तौहीन रिसालत का, तौहीन कुरान का सबब बनता हो। इस वीडियो में रजब अली भट्ट साहब का कोई जुमला ऐसा नहीं है। दूसरा फतवा दिया जाता है फेल पे। कोई ऐसा फेल जो शायर इस्लाम के खिलाफ हो, उसमें मजाक हो, कोई उससे तौहीन साबित हो। अब रफा यदैन किए चले जाना और यकसुई के साथ इस अमल में मगर रहना, इस सूरत में भी कोई फेल ऐसा नजर नहीं आता जिस फेल से इस्लाम का ठट्ठा या मजाक साबित होता हो। मैं समझता हूं कि अगर इसके बावजूद कोई फेल सामने जिस पे इश्काल पैदा होता तो तब भी फुकहा ने ये हुक्म दिया है कि उस शख्स को जिसका वो कौल है या फेल है उसे पूछा जाए और उसके मुआक्कब पर फतवा दिया जाए। अब जैसे कि रजब अली साहब हर 4 मकातब फिक्र के जय्यद उलमा के पास तशरीफ लाए और अपना मुआक्कब पेश किया, और उसके बाद उन्होंने हल्फन कहा कि मेरा कतन ये न मकसूद है, न मैं सोच सकता हूँ कि मैं शायर इस्लाम का मजाक उड़ाऊं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये जो रजब भट्ट साहब का जो मसला है, हमने जो इस पे बगौर देखा है और जब उन्होंने खुद भी इकरार कर लिया है कि मेरा ये कती नजरिया नहीं था। जब इन्नमल आमालु बिन्नियात, हमें इस्लाम कहता है कि अमल का दारोमदार नीयतों पर है। जब उसकी नीयत ये नहीं है, क्योंकि वो कहते हैं कि दीन का सतून है नमाज, तो मैं कैसे उसकी तौहीन कर सकता हूँ। तो हमें ये इस्लाम में कहा गया है कि ए हमारे रब, हमारा मुआखज़ा ना करना अगर हम भूल जाएं या हमसे ख़ता हो जाए। तो जब इसने ये माफ़ी मांग ली है कि मैं अल्लाह से भी माफ़ी मांगता हूँ अगर इसमें कोई ख़ता है, तो मैं मुसलमान भाइयों से भी मांगता हूँ, क्योंकि ये मुश्तरका ये इबादत है। सारे नबियों को अल्लाह ने नमाज का हुक्म दिया है, तो लिहाजा मैं कभी सोच भी नहीं सकता। तो हम सारों को चाहिए कि हम इनके बारे में अपने ज़हन को क्लियर कर लें। एट द एंड तमाम उलमा कराम के दरमियान में बैठ के मैं ये बात कर रहा हूँ कि मेरे अगर किसी भी अमल से किसी को ऐसा लगता है कि उसकी दिल आज़ारी हुई है, तो मैं अल्लाह के हुजूर भी माफ़ी मांगता हूँ और तमाम मुसलमान जो हैं उनसे माफ़ी का तलब करता हूँ।